रैक्सकॉप डीएक्स सिरप। आज हम फ्रेंड्स आपके लिए लाए हैं रैक्सकॉप डीएक्स सिरप, जो कफ सिरप है, जो सूखी खांसी के लिए सबसे अच्छा सिरप है। इस सिरप का प्रयोग आप सूखी खांसी, गले में दर्द, सांस फूलने में, बार बार खांसी आने में प्रयोग कर सकते हैं। इस सिरप का MRP 141 रुपये 2 पैसे है। इस सिरप को प्रयोग आप 2 चम्मच दिन में 3 बार कर सकते हैं और बाकी उम्र के हिसाब से प्रयोग करना है। इस प्रकार और दवाइयों की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।